हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय अनदर वीडियो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं i20। ये गाड़ी में वाल फंक्शन लाइट आ रहा है और गाड़ी का मिसिंग भी हो रहा है और झटका भी दे रहा है। ये गाड़ी में क्या क्या प्रोसेस है मैं आपको ये वीडियो में पूरा दिखाने वाला हूँ। चलो बिना कुछ समय गए हमारे ये इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर चैनल पर नए हो रहे तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, ये i20 गाड़ी है पेट्रोल। ये कस्टमर का कहना है कि इसमें वाल फंक्शन लाइट आ रहा है। मैं आपको इसको दिखाता हूँ चाबी ऑन करके। चाबी ऑन करने के बाद पूरे लाइट आ रहे हैं। अभी ये स्टार्ट होने के बाद देखते हैं कौन से लाइट आ रहे हैं। गाड़ी स्टार्ट होने के बाद दोस्तों ये वाल फंक्शन का एक लाइट आ रहा है। दोस्तों, ये लाइट आने से गाड़ी झटका भी ले रही है, देख सकते हैं। ये लाइट किस लिए आ रहा है दोस्तों, ये हम इसको डायग्नोस करके देखते हैं इसको प्रॉपरली। ये गाड़ी रनिंग में और झटका भी आ रहा है दोस्तों। मैं अभी इससे पहले ट्रायल भी देखा था, ट्रायल में झटका आ रहा था। ये रही कुछ इंजन की ऐसी हालत दोस्तों। तो आ रहा था। चलिए प्रॉब्लम प्रॉपरली क्या है पहले स्कैनिंग करके देखते हैं। चलिए, सबसे पहले दोस्तों इसका ओबीडी का पॉइंट यहाँ पे रहता। ये रहा हमारा ओबीडी, लांच का स्कैनर का ओबीडी है दोस्तों। ये ओबीडी पॉइंट में ओबीडी को लगा देते हैं। उसके बाद देख सकते हैं ये भी चाबी लाइट ऑन हो चुका है। उसके बाद चाबी को ऑन करते हैं। डायग्नोस करने के लिए दोस्तों इग्निशन ऑन होना ज़रूरी है। ये रहा हमारा लॉन्च का स्कैनर। ये रही लोकल डायग्नोसिस पे क्लिक करना चाहिए दोस्तों। उसके बाद हमारा जो एशियन का गाड़ी है ना, Hyundai पे क्लिक करना चाहिए। ये रहा Hyundai 16 पिन। देखते हैं ऑटो हेल्थ रिपोर्ट। ये धीरे धीरे स्कैन हो रहा है दोस्तों। ECM इंजन कंट्रोल मॉडल में फाइंड फॉल्ट कोड 2 आ रहे हैं दोस्तों। ये फाइंड फॉल्ट कोड जो आ रहे हैं आपको दिखाता हूँ। हमारा पूरा डायग्नोसिस होने के बाद दोस्तों ये देख सकते हैं P0300 रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्ट बोल के आ रहा है और P0303 सिलेंडर 3 मिसफायर डिटेक्ट बोल के आ रहा है। वो भी हिस्ट्री में आ रहा है दोस्तों, करंट में नहीं आ रहा। देखते हैं इसका थर्ड सिलेंडर जो है वो मिसफायर क्यों कर रहा है, अगर उसको पावर आ रहा है नहीं आ रहा है देखते हैं। हम अभी मैन्युअली चेक कर लेना चाहिए। चलिए आपको इंजन के पास लेके जाके दिखाता हूँ। ये इंजन के पास इग्निटर के पास एक कवर है दोस्तों। ये कवर को सबसे पहले ओपन कर लेते हैं। 8 नंबर के 2 बोल्ट्स है। दोस्तों, डायग्नोसिस करने के बाद थर्ड सिलेंडर का मिसफायर दिखा रहा है दोस्तों। अभी हम उसको मैनुअली पूरा चेक कर लेते हैं दोस्तों। ये इंजन को स्टार्ट कर लेके इंजेक्टर का एक एक सॉकेट निकाल के चेक करता हूँ कौन से सिलेंडर में प्रॉपरली मिसिंग है। हम अपने को तो डायग्नोसिस करने के बाद थर्ड का बता रहा है। देखते हैं, थर्ड का निकाल के देखते हैं पहले। थर्ड का तो काम कर रहा है दोस्तों, हिस्ट्री में आया ना हमारा प्रॉब्लम। अभी सेकंड नंबर का मैं निकाल के बताता हूँ आपको। सेकंड नंबर का निकालने के बाद भी काम कर रहा है दोस्तों, मिसिंग करने लगा है। वन नंबर का निकालने के बाद भी दोस्तों देख सकते हैं इंजन मिसिंग करने लगा है। ये लगाते ही मिसिंग भी कम हो जा रहा है। अभी फोर्थ नंबर का इंजेक्टर का सॉकेट भी निकाल के देखता हूँ। फोर्थ नंबर का सॉकेट निकालने के बाद भी मिसिंग कर रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। ये लगाते ही फिर भी साइलेंट हो जा रहा है। प्रॉपरली देखना है दोस्तों कि मिसफायर कहाँ से हो रहा है और रनिंग में झटका कहाँ से आ रहा है। मैं अभी इसको इग्निशन कॉइल भी चेक करता हूँ। चेक करते हुए आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, ये प्लग लीड चेक करने का और एक तरीका है। ये जो हमारा स्कैनिंग में थर्ड
सिलेंडर मिसफायर बोल के बता रहा ना मैं, वो जो थर्ड का निकाल के आपको दिखाता हूँ मैं। अभी इसको साइड में रखने का, साइड में रखने के बाद कैसा लीक हो रहा है मैं आपको दिखाता हूँ। स्टार्ट करो। देखिए दोस्तों साइड में कैसा स्पार्क हो रहा है, साइड में स्पार्क होना चाहिए दोस्तों, साइड में स्पार्क नहीं होना चाहिए। और मैं अभी इसको ये जो थर्ड नंबर का है ना इसको निकाल के 1 नंबर का आपको चेक करके बताता हूँ। अभी ये थर्ड नंबर का जो है थर्ड नंबर में लगा देता हूँ। ये देखिए फर्स्ट नंबर का जो है फर्स्ट नंबर का निकाल के मैं उसको चेक करके दिखाता हूँ। सेम जगह में लगाता हूँ। हाँ स्टार्ट करो। देखिए दोस्तों ये स्पार्क ही नहीं हो रहा दोस्तों, साइड से स्पार्क ही नहीं हो रहा, ये स्ट्रेट पकड़े तो स्पार्क हो रहा। ऐसा रखने के बाद लीक हो रहा ही नहीं, प्लग शॉर्ट हो रहा ही नहीं। जो हमारा प्लग लीड है ना दोस्तों ऐसा साइड से शॉर्ट नहीं हो रहा, ये अच्छा है। ये जो थर्ड वाला जो है ना उस आजू बाजू में लीक हो रहा है दोस्तों। इसका इग्निशन कोयल चेक करने के लिए हम लोग ऐसा जुगाड़ बना लिए है। ऐसा इसको जो एर्थिंग वायर है ये डायरेक्ट माइनस बैटरी के माइनस के इसको दिए हुए है। अभी सेल्फ मारने के बाद कौन सा स्पार्क प्लग स्पार्क हो रहा है नहीं हो रहा है ये हमारे को पता चलता है दोस्तों, देख सकते हैं। चलो गाड़ी स्टार्ट करो, सेल्फ मारो। मारो बस, मारो। मारो दोस्तों, पूरे स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। हमारा इग्निशन कोयल तो परफेक्ट दिख रहा है दोस्तों। अभी वो हिस्ट्री में आया ना उसलिए देखते हैं, फिर एक और एक चांस ट्रायल मार के देखते हैं। मिसिंग वगैरह कुछ भी नहीं दिख रहा है, देख सकते हैं कैप को। एकदम साइलेंट दिख रहा है गाड़ी। पूरे चारों प्लग को भी करंट आ रहा है, चारों प्लग स्पार्क भी परफेक्ट हो रहा है दोस्तों। अभी देखे ना प्लग भी बाहर निकाल के स्पार्क करके भी देख लिए हम लोग। परफेक्टली लगा दोस्तों। काफ़ी चेक करने के बाद भी प्रॉब्लम क्लियर नहीं दिख रहा है दोस्तों। एक काम करते हैं, ये तो हिस्ट्री में आ रहा है ना, इसको एक बार क्लियर करके देखते हैं। क्लियर करने के बाद अगर ये लाइट जा रहा है समझो ओके, अगर क्लियर करने के बाद भी थोड़ा गाड़ी रन करने के बाद भी आ रहा तो जब इसका इग्निशन कोयल का प्रॉब्लम रहता है दोस्तों। देखते हैं इसको फर्स्ट क्लियर करके देखते हैं। देखिए दोस्तों क्लियर करने के बाद पूरा हमारा ट्रबल कोड जो था ना ईसीएम का वो क्लियर हो चुका है। अभी मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये है इसकी चाबी। क्लियर करने के बाद चले गया है दोस्तों, देख सकते हैं। अगर इसको थोड़ा रन करने के बाद फिर आ रहा है समझो, जब इसका इग्निशन कॉइल बदल के देखते हैं मैक्सिमम क्लियर हो जाता है, नहीं हुआ तो जब देखेंगे। दोस्तों ये डीटीसी क्लियर करने के बाद गाड़ी भी बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, फिर भी लाइट भी नहीं आ रहा, देख सकते हैं। इससे पहले ड्राइव करके देखा तो झटका मार रहा था, अभी उतना झटका भी नहीं है, कुछ भी नहीं, बिल्कुल स्मूथ चल रहा है दोस्तों गाड़ी। अभी देखते हैं लॉन्ग एक 5 से 10 किलोमीटर वैसा चला के इसको ट्रायल देखते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही प्रोसेस था दोस्तों। i20 का वाल फंक्शन लाइट आने से गाड़ी में झटका आ रहा था और पिकअप का भी प्रॉब्लम था। ये वाल फंक्शन लाइट देखे ना, स्कैनिंग करें सब करें, और ये जो जितना भी हम लोग चेक करने का प्रोसेस करें उसमें ही प्रॉब्लम क्लियर हो गया है। डीटीसी क्लियर करने के बाद ट्रायल मारे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के